ये एक बहुत ही खतरनाक जगह है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हम लोग जा रहे हैं पहाड़ में, आप लोग हमारे साथ बने रहो। हम लोग देखो, ऐसा लगता है जैसे मैं किसी अनजान ग्रह की सतह पर उतर आया हूँ। यहाँ पहचान के लिए कोई चीज नहीं है और ये जगह खतरनाक है, इसीलिए लोग यहाँ भटक जाते हैं। यहाँ कई कई किलोमीटर, आप इस जगह को देख रहे हैं ना, दूर दूर तक किसी का भी। हम लोग अभी इतना नीचे से आया, लेकिन हम अभी बहुत ही ऊंचा जाना होगा हम लोग को। अभी देखो सामान है बैग पर और बाइक गया ऊपर। हम लोग फिर चलते हैं। जरा इस जगह को तो देखिए, वाकई ये नजारा बहुत खूबसूरत है, लेकिन साथ ही ये इलाका बहुत ही सुनसान और दूर दराज है। ये देखिए, आप इस जगह को देख रहे हैं ना, दूर दूर तक किसी का भी कोई नामो निशान नहीं। मैं दरअसल उस तरफ जाना चाहता हूँ। मैं अभी करीब 30,000 फुट की ऊंचाई पर हूँ और यहाँ नजारा कमाल का है। और इस वक्त मेरे चारों तरफ दुनिया के खूबसूरत पहाड़ है, मगर यहाँ काफी ठंड है और तापमान 0 से थोड़ा ही ऊपर है। अभी सुबह का वक्त है, इसीलिए गर्मी ज्यादा नहीं है। यही मौका है, जितनी दूरी पार कर सकता हूँ कर लेता हूँ और उस इलाके में पहुँचता हूँ जहाँ खाना और पानी मिल सके। जितना ऊपर पहुँचूंगा उतनी ही दूर तक का इलाका देख पाऊंगा। ये जगह तो कमाल की है। यकीन नहीं हो रहा कि धरती पर ऐसी भी कोई जगह हो सकती है। ये बहुत ही शानदार है। हाँ, मैं बहुत तेजी से जंगल के अंदर पहुँच गया हूँ, लेकिन यहाँ कोई हलचल नहीं है, तो मुझे बहुत अजीब लग रहा है। और यहाँ डरावनी, हाँ, हम ऐसी जगहों पर गए हैं जहाँ इंसान का जिंदा रहना मुश्किल था। ये काम आसान नहीं है, हर जगह खतरा है। शायद ये दुनिया की सबसे बेरहम जगह होगी। इस बंजर इलाके से आपको डर के अलावा और किसी चीज का एहसास नहीं होगा। मेरी चुनौती है इसे पार करना। ऐसी जगहों पर आप ज्यादा तेजी से सफर भी नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप ठंडे दिमाग से काम लेंगे तो हो सकता है आप जल्दी से और आसानी से इसे पार कर लें। पार्कोर वो तकनीक है जिसका इस्तेमाल फ्रेंच मिलिट्री करती है। इसमें रफ्तार, इतना बड़ा पत्थर है, देखो कभी देखा नहीं हम लोग, शायद इतना बड़ा है। देखो इधर बारिश आएगा तो नीचे रुक सकते हैं हम लोग, तो प्रॉब्लम नहीं होता है। बारिश आएगा तो इधर छाता के जैसा हो गया, इधर भी 2-3 है। इधर एक देखो बड़ा पत्थर के जैसा है। ये एक बहुत ही खतरनाक जगह है। ये मेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा ऊंचा है। अब आप भी समझ सकते हैं कि कोई पायलट ऐसे जंगलों के ऊपर उड़ान भरता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पिछले करीब 4 घंटों से बारिश हो रही है और बिजली चमक रही है, बादल गरज रहे हैं। उसके अलावा सब कुछ